हेलो एवरीवन। तो इस वीडियो में हम कफ एंड ब्रोंकियल अस्थमा पढ़ेंगे। कफ में क्या करते हैं, हम दो तरीके की मेडिसिन यूज करते हैं। एक एंटी टिश्यू ड्रग जो होता है जो ड्राई कफ में देते हैं, और एक एक्सपेक्टोरेंट एंड म्यूकोलाइट्स जो होता है वो प्रोडक्टिव कफ में देते हैं। इसके बाद हम देखेंगे ब्रोंकियल अस्थमा में कौन कौन सी मेडिसिन यूज़ होंगे। इसमें ब्रोंकियोडायलेटर यूज़ करते हैं, स्टेरॉइड्स यूज़ करते हैं, मास्ट सेल स्टेबलाइजर यूज़ करते हैं, और लास्ट होता है ओमेलिजुमैब होता है। इसके बाद हम ब्रोंकियल अस्थमा में एक गाइडलाइंस पढ़ेंगे जिसे शॉर्टकट में हम जीना गाइडलाइंस बोलते हैं। अब देखते हैं कफ के बारे में पढ़ेंगे। कफ जो होता है दो तरीके का कफ होता है, एक होता है ड्राई कफ, एक होता है प्रोडक्टिव। ड्राई कफ में क्या होता है, कोई स्पुटम या फिर कोई भी सबस्टेंस जो होता है वो बाहर नहीं आता, सिर्फ इसमें इरिटेशन होता है। इसको स्टॉप करना ही इसका मैकेनिज्म होता है। सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें एक मेडिसिन देते हैं जिसे एंटी टिश्यू ड्रग बोलते हैं। ये क्या करता है, ये ब्रेन में जो कफ सेंटर होता है उसको इनहिबिट कर देता है। इसके कुछ मेडिसिन हैं जिसको कोडिन बोलते हैं, फॉल कोडिन बोलते हैं, डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन बोलते हैं, फिर नोस्कैपिन। ये कुछ मेडिसिन जो है जो एंटी टिश्यू ड्रग के नाम से जाने जाते हैं। अब इसके बाद दूसरा देखते हैं प्रोडक्टिव। प्रोडक्टिव कफ में क्या होता है, स्पुटम बाहर आता है, इसमें कुछ बैक्टीरिया और हार्मफुल सब्सटेंस जो होता है वो बाहर आता है। इसको निकालने के लिए हम इसको क्या करते हैं, ईजी कर देते हैं ताकि जो भी कफ है, स्पुटम है, जो भी है बाहर आ जाए। इसको इस मेडिसिन को हम बोलते हैं म्यूकोकाइनेटिक्स बोलते हैं। ये दो तरीके का होता है, एक होता है एक्सपेक्टोरेंट, एक होता है म्यूकोलाइट्स। एक्सपेक्टोरेंट जो होता है वो डाइल्यूट कर देता है कफ को, मतलब जो भी स्पुटम वगैरह है उसको डाइल्यूट कर देगा, जिसके थ्रू से वो बाहर आ जाएगा। और फिर म्यूकोलाइट्स जो होता है ये क्या कहता है, म्यूकोस को लाइस कर देता है, उसको तोड़ देता है, ब्रेक कर देता है, जिसकी वजह से ये भी बाहर निकल जाएगा आसानी से। एक्सपेक्टोरेंट में दो तरीके के मेडिसिन होता है, गुआफेनेसिन बोलते हैं एक, और एक होता है पोटेशियम आयोडाइड। म्यूकोलाइट्स को याद करने के लिए हम चार तरीके के मेडिसिन बताएंगे, जिसमें हम न्यूमेनिक बनाए हैं जिसको बोलते हैं ABCD। तो उसको याद करने का तरीका ये है। ए से हो गया एम्ब्रोक्सोल, बी से हो गया ब्रोमहेक्सिन, सी से हो गया सिस्टीन मतलब एसिटाइल सिस्टीन हो गया, और डी से होता है डोरनेट अल्फा। ये कुछ जो भी मेडिसिन हैं कफ से रिलेटेड, यहाँ पे ये वीडियो ख़त्म होता है।